हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हम जो बात करने वाले हैं वो कार की बोनट और टेलगेट को लेकर है। आपने देखा होगा कि कार को कुछ टाइम ड्राइव कर लेने के बाद उसके बोनट या फिर टेलगेट में से आवाज़ आने लगती है। स्पेशली जब आप रफ रोड्स पे ड्राइव कर रहे रहते हैं तो आपको जो है बोनट में वाइब्रेशंस की या फिर बोनट का जो है बॉडी से टच होने की आवाज़ें आने लगती हैं। सेम ऐसे ही आपको जो रियर टेलगेट रहता है उसमें से भी काफ़ी सारी आवाज़ें आने लग जाती हैं वाइब्रेशंस की। तो ये आवाज़ें क्यों आने लग जाती हैं और आप इन्हें कैसे बंद कर सकते हैं, कैसे ठीक कर सकते हैं, आज हम यही बात करेंगे। तो गाइज़, ये जो आवाज़ें आपको आने लग जाती हैं ये मोस्टली आपने देखा होगा कि 5-6 साल बाद कार को यूज़ करने के बाद आपको जो है हल्की फुल्की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं बोनेट या फिर रियर टेलगेट से। तो ये आवाज़ें किसकी होती हैं, आइए वो बात कर लेते हैं और ये क्यों आवाज़ें आने लग जाती हैं और आप इन्हें कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, कार का बोनट ओपन कर लेना है। और बोनट ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो कार का बोनट है उसके अंदर आपको 4 रबर पैडिंग्स दी जाती हैं जो कि आपके बोनट को सारा वेट रहता है अपने ऊपर होल्ड रखती हैं। इसलिए आपकी जो कार में जो रबर पैडिंग्स दी जाती हैं वो इस चीज़ का काम करती हैं कि आपके बोनट और कार की बॉडी में थोड़ा सा जो है गैप बना कर रखें, ताकि आपकी कार की जो बॉडी है और बोनट है वो एकदम आपस में टच ना हो और उनमें से कोई आवाज़ ना आए। तो आपको इस तरीके की जो रबर पैडिंग होती हैं ये थोड़े टाइम बाद जो रहती हैं वो एडजस्ट करनी रहती हैं। आप जब 5-6 साल कार को यूज़ कर लेते हैं तभी जो रबर पैडिंग्स होती हैं वो थोड़ी सी जो है उनकी रबर वो दब जाती है। और आप लोग देख सकते हैं ऊपर जिस तरीके से आपको ये 2 रबर के जो पैडिंग्स दी गई हैं इसी तरीके की आपको ऑलमोस्ट पूरे कार के जो बोनट रहता है या फिर कार के जितने भी डोर्स रहते हैं उन पर दी जाती है। और इनमें से कुछ जो आपकी पैडिंग्स रहती हैं वो एडजस्टेबल रहती हैं, जिनको आप एडजस्ट करके ऊपर नीचे करके जो आपकी साउंड आ रही है बोनट्स या टेलगेट्स में से उन साउंड्स को बंद कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ऊपर जो ये रबर की पैडिंग्स दी गई हैं ये फिक्स्ड हैं। तो आइए बात कर लेते हैं उन रबर पैडिंग की पोजीशंस कहाँ रहती है। सो गाइस, मोस्टली कार्स में आपको रबर पैड्स रहते हैं, उनकी पोजीशन आपको यहाँ देखने के लिए मिलते हैं और ये अराउंड 4 पैडिंग लगी रहती है रबर्स की, जिनकी हेल्प से आप अपने कार का जो बोनट रहता है उसकी हाइट थोड़ी सी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी कार के बोनट में आवाज़ें आ रही हैं वाइब्रेशंस की या फिर रफ़ रोड्स पे आपको चलाने में जो है आवाज़ें आती हैं बोनट में से, तो आप इनकी जो हाइट है उनको इंक्रीज़ करके बोनट को थोड़ा सा ऊपर उठा सकते हैं ताकि जो आवाज़ें हैं वो आना बंद हो जाए। तो ये रबर की पैडिंग्स होती हैं और ये हेल्प करती हैं आपके बोनट को बॉडी से थोड़ा ऊपर रखने में। तो ये आपको चारों दी जाती हैं, एडजस्टेबल होती हैं, आप इन्हें एंटी क्लॉक और क्लॉकवाइज घुमाकर एडजस्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आप इन्हें एडजस्ट कर सकते हैं अब इनकी हाइट के अकॉर्डिंग जितना आपको रखना है। तो हमें बस इन्हें इतना ही एडजस्ट करना होता है कि ये ज़्यादा आवाज़ें ना करें। और आप देख सकते हैं कि ये जो रबर पैडिंग दी गई है यहाँ पर जो आपका कार का बोनट है वहाँ पे थोड़ा सा उठा रखा है ताकि जो बोनट का वेट है वो पूरा इन रबर पैडिंग्स पे ही आए। और आपको चारों साइड जहाँ पर ये रबर पैडिंग्स दी गई है वहाँ पर आपको ऐसी तरीके से बोनट है जो वो उठा हुआ मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी जो 2 पैडिंग है उसके लिए भी आपको देखिए मार्क दिया गया है और यहाँ पर जो बोनट है आपका वो हल्का सा उठाया हुआ है ताकि जितना भी बोनट का वेट है वो इन रबर पैडिंग्स पे आ जाए। और सेम चीज़ जो आगे बोनट में रहती है वही आपको रियर टेलगेट में भी देखने के लिए मिल जाती है। तो टेलगेट जैसे ही आप ओपन करते हैं तो उसमें भी आपको इसी तरीके की 2 रबर पैडिंग्स दी रहती हैं, जिससे आप जो इनकी हाइट है उसको इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। जो बोनट अगर आपका कभी आवाज़ करने लग जाता है, कार थोड़ी पुरानी हो जाती है उसके साथ वो जब आवाज़ करने लग जाता है जो कि उसमें वाइब्रेशंस की आवाज़ आने लगती है मोस्टली ऑफ रोड्स पे जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं तब, तो आपको कुछ इस तरीके की मार्किंग देखने के लिए मिल जाती है जहाँ पर वो रबर पैडिंग्स आती हैं आपकी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टेलगेट में आपको दोनों साइड ही ऊपर नीचे रबर पैडिंग्स दी गई हैं। तो आप इनको भी जो है क्लॉकवाइज़ और एंटी क्लॉकवाइज़ घुमाकर इनको रोटेट कर इनको सेट कर सकते हैं। और इनको सेट कर लेने के बाद आपको जो है कार में किसी भी टाइप की बोनट या फिर टेलगेट में से आवाज़ नहीं आएगी अगर वो किसी वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही होगी तो। सो गाइस, कुछ इसी तरीके से आप जो रबर पैडिंग्स रहती हैं उनको एडजस्ट कर सकते हैं जो कि आपको फ्रंट बोनट और रियर टेलगेट में दी जाती है। अगर आपकी कार में भी कभी वाइब्रेशंस की आवाज़ आती है तो आप इस तरीके से इनको एडजस्ट कर सकते हैं। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।